Welcome to Deep Volt Lab, your electronics hub. आप देख सकते हैं कि इस एलसीडी ऑन नहीं हो रही और इसकी लाइट ब्लिंक कर रही है जब रिमोट से ऑन कर देते। चलिए, इसका कार्ड खराब है, आज हम आपको बताते हैं कार्ड तब्दील। ये देख सकते हैं, सबसे पहले हम कार्ड को ओपन करते हैं। ये 5 वोल्ट दिए गए हैं, ये 12 वोल्ट ग्राउंड और लैंप ऑन ऑफ। ये स्पीकर, ये ग्राउंड अलग से भी दिया गया है। इसलिए हम कार्ड को बाहर निकालते हैं और हम कार्ड इस पर सेकंड हैंड लगाएंगे। ये रहा हमारे पास। तो ये रहा सीधा जैक। बहुत आसान तरीका है कार्ड चेंज करने का, कोई मुश्किल काम नहीं। ये 5 वोल्ट की तार और ये ग्राउंड की तार। ये तो हमने ग्राउंड की तार लगा दी। अब इसे ऑन करते हैं। ये देख सकते हैं पावर आ चुकी है। ये आप देख सकते हैं कार्ड ऑन हो चुका है। और अब हम चेक कर लेते हैं, आया स्टैंडर्ड जैक पर 5 वोल्ट ही है। जब भी आप कार्ड चेंज करें तो लाजमन चेक करें कि स्टैंडर्ड जैक पर 5 वोल्ट आ रहे हैं कि नहीं। अभी हम इसकी स्क्रीन लगाएंगे। हमने स्क्रीन लगा दी। अभी हम इसकी ये लगा दी। अब इसे ऑन करके देखते हैं। ये रही हमारी स्क्रीन ऑन हो चुकी है। Gas connection officially available for ये आप देख सकते हैं सेल्फ अकाउंट चेंज हो चुका है और इसमें सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो चुका है। कार्ड को चेंज करना बहुत आसान है। 5 वोल्ट 12 वोल्ट वगैरह आप चेक करने के बाद और आपका कार्ड इजीली चेंज हो सकता है।